सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। तो आज हम लोग जा रहे हैं अपने दोस्त का फ़ोन वाले, तो फटाफट जाते हैं फ़ोन वाली शॉप में, जो हमारे यहाँ की सबसे प्रसिद्ध शॉप है। अब देखो यहाँ भैया मेरे दोस्त का फ़ोन रिपेयर कर रहे हैं। एक्चुअली इसमें फ़ोल्डर ख़राब था। फिर मेरे दोस्त ने कहा कि चलें कहीं फ़ोटो वोटो खींचने चलते हैं। तो मेरे यहाँ का एक नया पुल बना था, तो मैंने यहाँ फ़ोटो खींचा। तो अब यहाँ फ़ोटो वोटो खींच मैं जा रहा हूँ घर। बाय बाय।